हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉन टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइस, आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं गोवो 930 एंड बोट 1850D। ये आता है 6000, 7000 और 8000 की रेंज में। इसके प्राइस ऊपर नीचे होते रहते हैं। ये आता है 12000 का, लेकिन प्राइस इतना महंगा फर्क क्यों है? इसमें डॉल्बी नहीं आता और 1850D में डॉल्बी सपोर्ट करता है। ये वायरलेस सबवूफर आता है और ये वायर्ड आता है। और बोट भाई थोड़ी, तुम्हें पता है भाई, पुरानी कंपनी है तो अभी उसकी ब्रांड वैल्यू थोड़ी सी ज्यादा है गोवो से। और रिमोट आप देख लो भाई, दोनों के सेम है, बिल्कुल फंक्शन भी बिल्कुल सेम करते हैं। अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें, बोट के पास एडिशनल पोर्ट है कोएक्सियल का, ये भी आपको दिखाते हैं, ये देखिए। और लुक्स में ये सोबर लुक है, ये गेमिंग लुक है। इसमें कोई एलईडी लाइट नहीं आती, इसमें यहाँ पे एलईडी स्ट्रिप है। वूफर की लुक देख लीजिए एक बारी, बोट वाला ज्यादा अच्छा लग रहा है दिखने में। अब यार ये तो चलो लुक्स वगैरह की बात होगी। ये आता है भाई 250 वॉट्स के साथ, ये आता है 220 वॉट्स के साथ। अब मेरे को ये चेक करना है दोनों में गाने प्ले करके किसकी बेस ज्यादा है, किसकी लाउडनेस ज्यादा है। ठीक है, तो साउंड टेस्ट स्टार्ट करते हैं अपने बोट वाले से। 2 गाने इसमें बजाएंगे, 2 गाने एंड 1 मूवी ट्रेलर। तो गाइज, वॉल्यूम है 20 पे, बेस भी फुल है और ट्रेबल भी फुल है। पहला गाना प्ले करते हैं। A broken neighbor is your mind. All the scars left leave them behind. We'll light the world up now. Let us fire in your eyes to the darkness into the night. A broken neighbor is your mind. All the scars left leave them behind. We'll light the world up now. Let us fire in your eyes to the darkness into the night. वॉल्यूम 20 पे। A broken neighbor is your mind. All the scars left leave them behind. We'll light the world up now. Let us fire in your eyes to the darkness into the night. A broken neighbor is your mind. All the scars left leave them behind. We'll light the world up now. Let us fire in your eyes to the darkness into the night.
तो गाइज हमने 1850D में अपना म्यूजिक एंड मूवी टेस्ट कर लिया है और एक नंबर प्रोडक्ट है। पूरी बॉडी में वाइब्रेशंस आ गई भाई। टी शर्ट में गुदगुदी हो रही थी यार, बताओ। इसकी मतलब एक नंबर बेस कहते हैं ना, जैसे कॉर्नर में अगर तुम बैठ गए ना, कॉर्नर वाले बंदा, तो भाई मतलब ऐसे गुदगुदी हो जाएगी पूरी बॉडी में बेस से। अब लगाते हैं अपने गोवो, लेकिन उससे पहले मेरे को इसको पीसीएम मोड पे सेट करना होगा। आपको मैं दिखाता हूँ किस तरह, क्योंकि ये डॉल्बी सपोर्ट नहीं करता, तो Amazon प्राइम हो गया, नेटफ्लिक्स वगैरह पे ऑडियो नहीं आएगी, तो फिर भाई फायदा क्या। लेकिन उसका भी हल है मेरे पास, तो अब देख लीजिए अब एक बारी क्या कर रहा हूँ मैं। कुछ नहीं करना, डिजिटल आउटपुट में जाके इसको बाईपास या फिर पीसीएम पे सेट कर देना। पीसीएम ज्यादा बेटर ऑप्शन है। जो साउंड बार डॉल्बी सपोर्ट नहीं करते, अब वो भी यहाँ पे, अब उनमें भी साउंड आएगी। कंपेयर कर रहा हूँ तो मेरे को पता लग जाएगा किस में क्या फर्क है, वरना यार थोड़ी थोड़ी देर बाद ना पता नहीं लगता, वो ना कानों में सेट हो जाती है आवाज। और गाइस भाई सर्दियां आ गई हैं, कपड़े वपड़े पहन के घूम लो। मेरी तरह अगर खाली मतलब ऐसे घूमोगे ना टी शर्ट में, फिर मेरी तरह जुकाम लग जाएगा। तो भाई अपना ध्यान रखना सब। बेस की बात करूं तो गोवो वाले में लोअर बेस थोड़ी ज्यादा अच्छी है, थोड़ी सी अच्छी है यार, ठीक है। बिल्कुल 19-20 का फर्क है, कुछ इतना फर्क नहीं पड़ेगा। और इसकी मिड्स और हाई बहुत स्ट्रांग है भाई। और जब वो हिट करती है एकदम, तुम्हें पता होगा बोट का एक सिग्नेचर साउंड रहता ही रहता है, वो मतलब मुक्केबाजी वाला साउंड बार। तो मैंने आपको भाई बता दिया था, इसमें मोटो वाला जो एक साउंड डिजाइन है ना, जैसे वो थोड़ी पतली आवाज के साथ आता है, वो वाला साउंड डिजाइन है इसका। जो साउंड बार का डिजाइन है ये काफी एकदम वार्म साउंड है और लाउड भी है इसका। और दोनों में ऐसी कोई कमी नहीं है, दोनों में साउंड नहीं फटेगी। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। दोनों के प्राइस में भाई 4-5 हजार रुपए का फर्क है सीधा ही, ठीक है। वो आता है 12,000 का, ये आता है 6,000, 7,000, 8,000, इस रेंज में चलता रहता है ये। तो गाइज ये था भाई साउंड टेस्ट कंपैरिजन। और भाई जैसे आपकी जेब अलाउ करती है आप वो खरीद लेना, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ओके बाय टाटा। चलो वीडियो को लाइक कर दो।